आज मैं बहुत रोकर आया हूँ और सुनने समझने के अलावा तुम ये दर्द देख भी पाओ मेरी शायरी में सुनने समझने के अलावा तुम ये दर्द देख भी पाओ मेरी शायरी में इसलिए मैं मुहबिद होकर नहीं आया हूँ कि अरे जाओ कोई दर्वाजा खोलो मैंने कल ही किसी को सच बताया है किसी और के हो गए हम ये बताने शायद मेरा हमसफर आया है कि कितने भी मशूर शायर बन जाओ तुम लिखोगे तो किसी दर्द पे ही और कितनी भी बड़ी अब सरा बन जाओ तुम मरोगी तो किसी मर्द पे ही कि बरसात जो हद से ज्यादा हो जाए तो जमी को धंसने के अलावा आता ही क्या है बरसात जो हद से ज्यादा हो जाए तो जमी को धंसने के अलावा आता ही क्या है और तुम्हारे लिए लिखें तो क्यूं लिखें तुम्हें हंसने के अलावा आता ही क्या है कि मैंने महफिलों में किसी को बेवफा भी कहा है और खुद के दामन पर बेवफाई का दाग भी सहा है मैं आशिक हूँ, मेरा दिल किसी ने तोड़ा भी है और मैंने प्यार किसी का मोड़ा भी है मेरे नाम की वाहवाही भी बहुत हुई है और उन्ही महफिलों में बदनामी भी बहुत हुई है मैं शायर हूँ, मैंने कतल भी सरयाम किया है, और जुल्म भी सरयाम सहा है। ये जिस बंधन में तुम बंधे हो, मैं जो डोर खींचूं, तो हिल सकते हो या नहीं। तुम ये बताओ, मिल सकते हो या नहीं। कि अरे बस एक आशकी में कामयाब नहुए तो क्या हुआ, हुनर की कमी है क्या हमें। और जिस महबूब के लिए हम तना पागल होते हैं। एक खूबसूरती के अलावा है ही क्या उनमें। कि कुछ तो हुआ होगा। टाइटल है। कि पहली मुलाकात थी और तुम हमें जान गए। हम तो फिर भी अनजान से थे, मगर तुम हमें पहचान गए। जब वह प्यारी नजरे तुम पर पड़ी, तो सिमट कर रहे गई थी तुम्हारी आखे। जब वह प्यारी नजरे तुम पर पड़ी, तो सिमट कर रहे गई थी तुम्हारी आखे। उस प्यार के भार से जब तुम्हारी पलकें जुकी, तो कुछ तो हुआ होगा। यूं तो कोई किसी को याद नहीं रखता। हमने ऐसा कुछ तो किया होगा। जब पहली दफा हमारी बात हुई, तो कुछ तो हुआ होगा। एक ही रंग में तुम्हारे सारे रंग विखेर दिये थे अमने उस कोरे कागज पर, जब तुम्हारी शरीमिली नजरें उस पर पड़ी, तो कुछ तो हुआ होगा। कि दिल की किताब से निकली, उन चंद पंक्तियों से लहरा उठी थी तुम, जब तुमने वह पढ़ी, तो कुछ तो हुआ होगा। कि दिल लगी में था, तो लोग मुझे शायर समझ बैठे, प्यार के अंजाम की आखिरी सौगात है शायरी, परंतु जन साधारन इसे फिजूल समझ बैठे, मुहबत का हश्र असहनी है यारो, चाहत से मुझे फिर लिया, तो लोग मुझे कायर समझ बैठे, दो जिस्म जब एक जान बनते हैं, तो बात ऐसी है कि खुट में हूँ या तुझ में हूँ, तु मुझ में है या मैं मुझ में हूँ, ये आरजू, ये जुस्त जू, मेरी रूह में तू, मेरी रूह भी तू, मेरी ये तेरी आबरू, अब तो मुझ में तेरी ही खुश्पू, तेरी ही खुश्पू। कि लगी थी महफिल, तो दो-चार शेर हमने भी सुनाएं, हम तो पहले ही बहुत रो लिये थे, दो-चार को वहाँ भी रुलाएं, लास्ट रख रहा हूँ, कि ना फोन होता, ना फेस्बुक इंस्टाग्राम होता, जंगल के बीच तेरा मेरा एक कच्चा मकान होता, तू आती खाना लेकर, तू आती खाना लेकर और में लकड़ी काटते काटते तेरी राह में आखें बिचाए होता, शाम को मेरे इंतजार में तू इधर उधर घूमती, सजने के लिए अपनी बिंदियां और चुनरी तू ढूंडती, कोई कमी ना रह गई हो स्वाद में, उस खाने को तू बार बार सूंगती, ना हो एहसास किसी और दर्द का मुझे, मेरे हाथों में आए च्छालों को तू जूमती, ना आए याद किसी सूने अतीत की तुझे, मेरी बाहों में इस कदर तू जूमती, ना मेरे सिवा तेरा कोई दरबार होता, ना ही तेरे सिवा मेरा कोई घरबार होता, ना कोई और चका चौंध होती ना मेरे सिवा किसी और को तेरा दीदार होता सोच पगली कितना प्यार होता कितना प्यार होता बहुत बहुत धन्यवाद झाल